This function, there are other beautiful function as well. Consider the root functions, that is square root and cube root and fourth root and nth root. They are multivalued. They are, all these root function are multivalued. How? If you put one input, you will get two. If you put in this cube root, if you put one input, you will get three outputs. In fourth root, if you put one input, you will get four outputs. So these are example of multivalued. How? There is an example. Why? What is the reason of that? And how? Suppose, consider a function f of z is equal to square root function. If you put the input 3, and of course you will be interested in the output, that what will be the output. So when you put 3 in this function, you will get 3 1 by 2. Now how to find this 3 1 by 2? Now this is important. How to find the output now? Aapne us input ko to put kiya, output ko kaise talash karenge? For this purpose, polar coordinates are used. So you write z is equal to r e iota theta. Aap is tarah likh le. Pehla step number first. Put z is equal to r e iota theta. Okay. You need to express the input in the form of polar form. This is the first trick. Okay. So, and we need the value of r and theta. Now, what is the value of r? If you compare real and imaginary, value of r is 3. And what is value of iota? What is the value of theta? Theta is 0. You can easily get this. How? You may ask me, sir, how? E iota theta is equal to cos theta plus iota sine theta. Okay. So imaginary part kiske barabar ho gaya? Aap ke bahut aasani se ye values nikal sakte ho. Okay. Ya agar aap isara nahi samajhte, main explain kar deta hun. I'm going to tell you how. This is my bacho. This is ek y-axis bacho. This is y-axis bacho. This is x-axis bacho. 3 is here. This is 3. You want to express this in a form of r and theta. Ye abhi jo hai na, ye xy mein hai. To ab mujhe batao, iska faasla origin se kitna hai? 3 unit. To bahut aasani se r is equal to 3. Aap aankhon se bata sakte ho. Ye x-axis ke saath zaviya kya bana raha hai? 0. To aap likh le 0. To aap bahut aasani se bata sakte ho. Isme to kuch bhi nahi. Okay. When you get value of r and you get the value of theta. Okay. Now what is the next step? We see power 1 bata 2. Three 1 bata 2 aa gaya. Acha. Ab aapne isko r theta r is form mein r to aapne is form express kiya tha na. Main likh leta hu. Koi masla nahi inshallah. Ye is tarah hai r iota theta. ये आपका हो गया थीटा, ठीक है? और बाहर पावर क्या है? 1/2. अच्छा, आगे स्टेप क्या है? आगे स्टेप r की वैल्यू क्या है बच्चों? R की वैल्यू की आपके पास 3, तो 3 लिख दें, ठीक है? और e अपनी जगह पर लिख लें, मैं लिख लेता हूँ. तो e आपके पास आ जाएगा. E को हम इस तरह लिख सकते हैं, बल्कि E को इस तरह लिख लें, E iota 0 हो जाएगा, बल्कि इसको हम लिख देते हैं ऐसे, cos theta plus E iota sin theta. और यहां बाहर क्या है? बाहर आ जाएगा 1/2. अच्छा बच्चों, अब यहां आपने एक एहतियात करनी है. एहतियात ये करनी है कि थीटा तो आपने लिख लिया, मगर थीटा के साथ आपने लिखना है 2k पाई प्लस 2k पाई. वजह क्या है उसकी? क्यों लिखेंगे? और हम कर क्या रहे हैं? व्हाट वी आर डूइंग, व्हाट इज दिस? My dear students, we are actually finding the outputs. आपने 3 को square root में तो put किया, मगर अब ये तो calculus नहीं है कि आप calculator दबाकर square root 3 निकाल दें. वो तो एक जवाब आएगा. Square root जो है, square root function, complex analysis में multivalued function है.
उसकी आउटपुट एक नहीं आएंगे, वो जो कैलकुलस वाला है वो भी एक होगा, स्क्वेयर रूट है, तो इसके दो आउटपुट्स आएंगे, दो। तो दोनों को निकालने के लिए आपने ऐसा करना होगा। अगर आप कैलकुलस वाला तरीका करेंगे तो एक ही जवाब आएगा, मगर आप तो आप कॉम्प्लेक्स एनालिसिस में है और कॉम्प्लेक्स में स्क्वेयर रूट जो है वो मल्टी वैल्यूड है, तो सारे आउट दोनों आउटपुटों को निकालने के लिए आपने ये तरीका करना है ताकि दोनों आउटपुट्स आ जाएं, एक कैलकुलस वाला जवाब आ जाएगा और एक इसका अपना वाला आ जाएगा। तो 2k पाई आपने लिखना है। 2k पाई क्यों लिखना है? ताकि पूरे, क्योंकि अब थीटा जो है ना, अब 1/2 को, चूंकि इसको मल्टी वैल्यूड होने के लिए आपने प्रिंसिपल नहीं यूज करना बल्कि वही जनरल यूज करना है ताकि सारे वैल्यूज आ जाए, थीटा को जनरल आर्गुमेंट फंक्शन लेना है आपने। सो 2k पाई आपने यहां ऐड करना है, 2k पाई। पाई कहां पर है? Anyhow, I just choose a symbol over here to काम करने के लिए choose कर लेता हूँ। अच्छा, ये भाई वो, अब देखो यहाँ आगे क्या करना है, आगे आपने equal sign लगाना है, equal sign हमने लगा दिया, और ये जो 3 है ना बच्चों, ये इसको स्क्वायर रूट से बाहर निकाल लें, ये बच्चों ये 3 बाहर आ जाएगा, जब ये 3 बाहर इधर आ जाएगा तो 3 के ऊपर क्या होगा, पावर 1/2 होगा। अच्छा, ये आएगा। अच्छा, आगे आपने क्या करना है, 1/2 पावर मसला क्रिएट कर रहा है, क्योंकि हमें तो आउटपुट निकालना है कि यार 3 का स्क्वायर रूट क्या आता है। तो ये डिमोयर्स थ्योरम है, डिमोयर्स कॉम्प्लेक्स एनालिसिस में, वो कहता है कि जब भी आपके पास कॉस थीटा हो प्लस आयोटा साइन थीटा हो और ऊपर कोई भी रियल नंबर पावर हो, कोई भी रियल नंबर, तो आप पावर को आकर आर्गुमेंट में लिख सकते हो, यानी वो आर्गुमेंट में आ जाएगा, यानी अगर 2 है तो कॉस 2 थीटा प्लस आयोटा, पावर खत्म। बहुत ताकतवर थ्योरम है वो, ये पावर से जान छुड़ाता है वो। तो आगे जो है ना, इक्वल साइन डिमोयर्स थ्योरम यूज करेंगे, तो ये अपनी जगह पर आ जाएगा, तो ये अपनी जगह पर आ गया ये, और आगे जो है यहाँ पर डिमोयर्स थ्योरम लगेगा। तो इसका दूसरा स्टेप आ गया। अच्छा, तो ये पावर से जान खलासी, अच्छा, और यहां पर आ जाएगा आर्गुमेंट में ज़रब हो जाएगा, मगर वो तो बटे में है, तो यहां वो यहां जाएगा, 2 आ जाएगा बच्चों, और यहां आ जाएगा साइन के साथ भी यही मामला होगा, ठीक है, सो वी हैव दैट। आगे, अच्छा बच्चों, थीटा की वैल्यू वहां पर क्या आई थी? थीटा की वैल्यू 0 थी ना, 3 तो जाविया 0 बनाता है, तो नेक्स्ट स्टेप में वो थीटा 0 हो जाएगा। तो वी हैव द सेम इक्वेशन, तो यहां आ जाएगा 0 हो जाएगा थीटा, थीटा 0 था, खत्म हो गया, 2 भी ऊपर नीचे कैंसिल हो जाएगा अब, ठीक है, 2 भी ऊपर नीचे कैंसिल हो गया। तो इसको मैंने क्या किया, कॉपी किया, और ये यहां पर आ गया, ये आ गया। अच्छा, अब बच्चों आगे क्या करना है, आगे अब आउटपुट को निकालने के लिए k जो है ना, k आपका k, अब k जो है, k टेक्स वैल्यूज फ्रॉम 0 एंड 1। आपका सर क्यों, वजह बताओ बच्चों, वजह ये है कि देखो आपका यहाँ पावर क्या है, 1/2 है, रूट फंक्शन आप उसको इवैल्यूएट करना चाहते हो, तो k स्टार्ट फ्रॉम 0 और 1,
टू तक नहीं जाओगे, क्यों? क्योंकि आप टू तक जाओ, थ्री तक जाओ, मगर वो जवाब दोबारा रिपीट होंगे, वो बच्चों क्या होंगे, रिपीट होंगे, तो उसकी जरूरत नहीं है क्योंकि दो ही जवाब आएंगे, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 पुट करते जाओ मगर जवाब रिपीट होंगे, तो इसलिए उसकी जरूरत नहीं है। तो के की जगह 0 और 1 पुट कर लें बच्चे, तो चले पहले 0 पुट करते हैं। तो जब आप 0 पुट करेंगे फॉर के इज इक्वल टू 0, तो मामला क्या होगा, जब आप के की जगह 0 पुट करेंगे तो वहां जो आपका 3 1/2 आ रहा है एक साइड पर, तो आपका 3 ये हमारा हो जाएगा अच्छा बच्चो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो अब देखो जब आप 0 पुट करेंगे ना के की जगह, तो साइन का आपके पास क्या आ जाएगा, साइन 0 इज 0 और cos 0 इज 1, cos 0 क्या जाएगा, cos 0 1 है, तो आपके पास वही कैलकुलस वाला 3 1/2 आ जाएगा जो कैलकुलस वाला है, वही यानी आप कैलकुलेटर को इस्तेमाल करते हुए कैलकुलस से जवाब निकाल दो, ठीक है। अब दूसरा के की जगह आपने 1 पुट करना है, ठीक है, जब आपने के की जगह 1 पुट करना है तो इसे हमारे पास आ जाएगा ये आ जाएगा, और ब्रैकेट में ऊपर अगर 1 पुट कर लें तो यहाँ पर cos pi वो -1 के बराबर है और साइन तो 0 हो जाएगा, तो ये माइनस आ जाएगा, एक क्या आ जाएगा, क्योंकि cos pi -1 के बराबर है, यहाँ पर हमारे पास माइनस आ जाएगा। लेट मी चेक वेदर